एंड्रॉयड वाईटी बॉस में आपका स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं भाई न्यू सेटिंग्स के बारे में। ठीक है, इस सेटिंग्स को अगर आप ऑन कर लेते हो ना, यानी सेट कर लेते हो, तो आपका मोबाइल का साउंड ऑटोमेटिकली पहले जैसा हो जाएगा। क्योंकि बहुत सारे मोबाइल में एक प्रॉब्लम आ चुका है, उनका साउंड ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। तो वो लोग क्या करेंगे, उसके लिए आज का ये वीडियो। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, वीडियो को एक लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो चलिए देख लेते हैं। आपको क्या करना होगा, सेटिंग्स में आना होगा। सेटिंग्स में आने के बाद आपको जाना है एडिशनल सेटिंग्स में। एडिशनल सेटिंग्स में आने के बाद आपको एक्सेसिबिलिटी में जाना है। एक्सेसिबिलिटी में जाने के बाद आपको हेयरिंग पे 3 नंबर ऑप्शन पे आना है। और ये आपका देखिए इधर फुल होगा या तो ये इधर लो होगा। और आपको मोनो ऑडियो का ऑफर रहेगा, इसको ऑन करके। और ये जो रहता है ना एंड्रॉयड बैलेंस, इसको आपको क्लिक करके मिडिल में बैठा देना है। जो आपको लाइन दिख रही है इस पर बैठा देना है, तो आपका साउंड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा, पहले जैसा हो जाएगा।